સુરત વિસ્તારમાં મુસ્લિમ સમાજની દ્વારા કાશ્મીરમાં આવ્યો હતો તેની સાથે જણાવ્યું હતું કે આ સમગ્ર ઘટના સરકાર માટે શરમજનક છે કાશ્મીરમાં સિક્યુરિટીનો અભાવ છે અને આ ઘટના બન્યા પછી સરકાર તાત્કાલિક એક્શન લે તેવી પણ માંગ કરી હતી समग्र कार्यक्रम में आजू बाजू विस्तार महिला उपस्थित रही थी जी यहाँ पे अभी आज तो हमने ये जो पहल में जो आतंकी हमले में जो गुजर अपने शहीद हो गए हैं, इनके लिए करके हमने ये जो प्रोग्राम रखा है और हम आगे चाहते हैं कि जो उनके घर वाले हैं उनको पूरा न्याय मिले बस यही कहना चाहेंगे और शांति बनी रहे और सरकार को कहाँ पे ध्यान देना चाहिए वहाँ दे ना तो वक्फ बिल पे ना तो यू पे किस तरह का लोगों को आप कहना चाहोगे सिक्योरिटी के मामले में जी सिक्योरिटी तो फुल सबको मिलनी चाहिए जैसे पहलगाम में सब घूमने गए और बता रहे हैं कि वहाँ पे एक भी जवान नहीं था जिसको भी चाहे उसको शहीद कर दिया है बाद में आप उनके उनसे इंटरव्यू लिए जा रहे हैं उनके हिंदू मुस्लिम किए जा सबसे ज़्यादा आते हैं तो मुसलमान हिंदू लोग को भी साइड पे रख देते हैं और पहले हर चीज़ में आते हैं मुसलमान यू में मुसलमान वक्फ बिल में मुसलमान आते हैं तो ये सब मुद्दा सरकार ने साइड पे रख दिया क्योंकि सरकार हो गई है फेलियर उनके पास अभी कोई जवाब नहीं है मुसलमान को देने के लिए और ना तो मुसलमान के लिए कोई काम करने के लिए इसीलिए लाके अभी ये मुद्दा रख दिया है सारे मुद्दे पीछे रख के